भाइयों बहनों मित्रों, मैं आपके बीच में एक आयुर्वेदिक टिप्स शेयर करने जा रहा हूँ। इसमें 6 चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। नंबर 1 काली मिर्च, नंबर 2 छोटी पीपर, नंबर 3 तुलसी की पत्ती, नंबर 4 मोरेटी, नंबर 5 आंवला, नंबर 6 अनार का छिलका। 6 चीज़ों को बराबर और मात्रा में लेकर के कूटें, पीसें, छानें और डिब्बे में बंद करें और 2-3 ग्राम दवा सुबह दोपहर शाम मुंह में दाब करके रसपान करें तो आप शीघ्र ही खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। और इस दवा के सेवन से फेफड़ों में जमा हुआ कफ बाहर आएगा और भयंकर खांसी की पीड़ा से आप मुक्त हो सकोगे। परंतु हमें किसी प्रकार का नशा का सेवन नहीं करना है। तो भाई बहनों, एक बार ज़रूर इस टिप्स को आजमाएं। हमारा तो ये आजमाया हुआ नुस्खा है, परंतु आप ज़रूर, सभी से अनुरोध है कि एक बार ज़रूर ट्राई करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।